क़यामत की बातें हो रही हैं। जी मियाँ रज़ा रब्बानी साहब। जस्ट फॉर दिस शुक्रिया जनाब चेयरमैन, इस पे बहुत बात हो चुकी है, लिहाजा मैं नहायत ही मुख्तसर तौर पे दो तीन बातें सामने रखना चाहूँगा। एक तो जनाब चेयरमैन, इसकी ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट का जो तरमीमी बिल है, इसमें सीक्रेट कितनी चीज़ें रखी हुई हैं वो तो इसके प्रीएम्बल से ही ज़ाहिर हो रहा है, because normally the preamble lays out the intent and purpose for which an amendment or an amending bill is being brought. और इसका जो preamble है, that reads, whereas it is expedient further to amend the Official Secrets Act 1923 in the manner and for the purposes herein after appearing. So it is not only short and crisp, it does not disclose as to what was the necessity for amending the act. Number one. Number two, clause 2 के अंदर, with great respect to the honorable law minister, उन्होंने एक amendment वो लेके आए हैं जिसमें उन्होंने and related services को उसमें से निकाल दिया है। लेकिन अगर आप इसको वैसे देखें जनाब चेयरमैन, तो दिस कवर्स कॉन्ट्रैक्ट्स, एग्रीमेंट्स, मेमोरेंडम्स एक्सेट्रा related to procurement of supplies of or sales of mutations and related services, mutations and related services उन्होंने निकाल दिया है। लेकिन I stop here और इसको अगर आप रीड करें with the provisions of the Pakistan Army Act जो हमने अभी हाल ही में जल्दी में पास किया था, उसमें तमाम तर जो फाइनेंशियल एंटरप्राइजेस ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस हैं उनको हमने एक लीगल कवर दे दिया है। लिहाजा इफ़ यू रीड दिस विद दैट, तो ये बात सामने आएगी कि अगर as far as military equipment, military hardware is concerned, I have no problems. लेकिन इसके साथ अगर आप वो भी पढ़ेंगे तो इसका मतलब ये होगा कि वो फैक्ट्री जो बिस्किट बना रही है या वो फैक्ट्री जो दूध बना रही है या दही बना रही है, उसको भी इसके साथ जो है वो अस्ना जो है वो मिलेगी। सो मेरा ये ख्याल है कि ये तमाम चीज़ें जो हैं इसको करना चाहिए। और फिर जैसे सेनेटर मुश्ताक साहब ने पॉइंट आउट किया था कि प्रोहिबिटेड एरिया के अंदर अब आप रिसर्च एंड डेवलपमेंट, मूवमेंट ऑफ ट्रूप्स भी चलें, ठीक है, बट इन कैमरा ब्रीफिंग्स, दैट इज ऑल्सो अ प्रोहिबिटेड एरिया। जनाब चेयरमैन, व्हाट आर वी डूइंग? आपने उनकी जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस वगैरह है उनको भी आपने प्रोहिबिटेड एरिया कर दिया। यहाँ पे आप कह रहे हैं कि इन कैमरा ब्रीफिंग्स भी जहाँ पे होंगी वो भी प्रोहिबिटेड एरिया है। फिर ऑफेंसेस के अंदर अगेन इट हैज़ ऑलरेडी बिन पॉइंटेड आउट बट आई वुड लाइक टू पॉइंट इट आउट अगेन कि पब्लिक ऑर्डर हैज़ बिन इंक्लूडेड इन क्लॉज 3। पब्लिक ऑर्डर का इससे कोई ताल्लुक नहीं है, इससे इसका स्कोप बहुत बढ़ जाएगा। एंड कमिंग finally to the conclusion, Janab Chairman, insertion of section 6A that needs to be redrafted to the extent of the necessity explained by the Honorable Law Minister. I would agree, but I think it needs to be redrafted. ये इन्होंने अच्छा किया है कि अमेंडमेंट क्लॉज 9 को जो है वो इन्होंने डिलीट कर दिया है, वो एक अच्छा इक़दाम है। और आखिर में जनाब चेयरमैन मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि जो ये क्लॉज 12 में जो नई सेक्शन 16 बन रही है, which is the power to make rules. The federal government may make rules to carry out the purpose
एंड ऑब्जेक्ट ऑफ दिस एक्ट। अब फाजिल ऑनरेबल लॉ मिनिस्टर साहब बिल्कुल दुरुस्त होंगे जब वो ये बात फरमाएंगे कि जी ये तो हर कानून के अंदर मौजूद होता है जिसमें रूल्स बनने की गुंजाइश होती है। लेकिन जनाब चेयरमैन, हमने तब भी देखा है और आप भी इस बात को बड़ी अच्छी तरह जानते हैं, फाजिल लॉ मिनिस्टर साहब भी बड़ी अच्छी तरह इस बात को जानते हैं, और मैं बीइंग चेयरमैन ऑफ डेलीगेटेड लेजिस्लेशन की कमेटी इस बात को बड़ी अच्छी तरह जानता हूं कि बहुत दफ़ा रूल्स ऐसे बनाए जाते हैं जो पेरेंट एक्ट के मुतरादिफ होते हैं, जो पेरेंट एक्ट से ज़्यादा पावर्स दे रहे होते हैं, और एक ऐसा सेंसिटिव लॉ जो है उसमें फेडरल गवर्नमेंट को ये पावर्स देनी कि वो इसके अंदर मज़ीद पेंटिंग के अंदर मज़ीद रंग जो है वो डाल सके बाय मेकिंग रूल्स, मैं समझता हूँ कि कम से कम इस लॉ के लिए सेक्शन 16 और क्लॉज 12 शुड बी ओमिटेड। थैंक यू।